हेलो नमस्कार। मैं सतपाल पांचाल आपका स्वागत करता हूं हमारे यूट्यूब चैनल में। और आज हम आपको एक लैपटॉप के अंदर एसएसडी और हार्ड डिस्क को कैसे यूज़ किया जाता है वो बताएंगे। यदि आप अपने लैपटॉप में हार्ड डिस्क भी रखना चाहते हो और साथ में ये सोच रहे हो कि भी मेरे लैपटॉप में एक एसएसडी भी इंस्टॉल हो जाए, ठीक है, तो आप दोनों यूज कर सकते हो। उसके लिए आपको ये वीडियो देखनी पड़ेगी कि हम कैसे यूज़ कर सकते हैं। साथ में यदि आप कैडी के बारे में जानते हो, इसे कैडी बोलते हैं, भाई कैडी को कैसे इंस्टॉल किया जाता है वो भी इस वीडियो में आपको बताया जाएगा। और ये वीडियो बिल्कुल ही आसान है, ध्यान से देखें, आपको बिल्कुल समझ में आएगा। तो सबसे पहले आपको हार्ड डिस्क जो है वो कंप्यूटर के अंदर, हमारे लैपटॉप के अंदर पहले से ही लगी हुई है, उसको बिल्कुल भी नहीं निकालना है। वो वहाँ पर लगी है, वो वहीं पर लगी रहने देना है, उसको नहीं छेड़ना है, ठीक है। तो करना क्या है, अब हम एसएसडी को इंस्टॉल करेंगे अपनी कैडी के अंदर, और कैडी को इंस्टॉल करेंगे सीडी रोम के, जहाँ पर सीडी रोम लगा हुआ होता है हमारे लैपटॉप के अंदर, वहाँ पर हम कैडी इंस्टॉल करेंगे। कैसे? सबसे पहले तो आपने ये देखना है कि आपके लैपटॉप में सीडी रोम या डीवीडी रोम कहाँ लगा हुआ है। हमारे लैपटॉप में यहाँ लगा हुआ है, तो हमें इसको निकालना है, बस इसको निकालना है। पूरा लैपटॉप हमें ओपन करने की आवश्यकता नहीं है, ज़रूरत नहीं है। तो इसके निकालने के लिए क्या करेंगे, बिल्कुल ही आसान सा प्रोसीजर दिया गया है। तो इसको निकालने के लिए यहाँ पर जो आपको स्क्रू दिखाई दे रहा है, ये बिल्कुल जस्ट इसके यहाँ पर होता है। सिर्फ एक स्क्रू ओपन करना है आपने, सारे स्क्रू ओपन नहीं करने हैं। इस एक स्क्रू को ओपन करने से आपका ये सीडी रोम जो है या डीवीडी राइटर जो है ये बाहर निकल आएगा। उसके लिए आप एक स्क्रू ड्राइवर की हेल्प लोगे और स्क्रू ड्राइवर से आप ये वाला स्क्रू खोल दोगे। और आपने ये खोल दिया। अब आपने बड़े ही आराम से इस सीडी रोम को या डीवीडी राइटर को ऐसे खींच के बाहर निकाल लेना है, ठीक है। और अब ये नहीं निकल जाएगा। अब आपने लैपटॉप को नहीं छेड़ना, लैपटॉप को रख दो। अब ये जो है हमारा, ये डीवीडी राइटर है, ये सीडी रोम भी बोलते हैं इसको। अब इसकी जगह हम कैडी को इंस्टॉल करेंगे। मैं आपको एक बात बता दूं, यदि आप हार्ड डिस्क प्लस एसएसडी अपने हार्ड डिस्क और कंप्यूटर के अंदर, लैपटॉप के अंदर इंस्टॉल करना चाह रहे हो, तो आपके लैपटॉप में फिर डीवीडी राइटर की फैसिलिटी नहीं रहेगी। इसके लिए आपको कोई अलग से इक्विपमेंट लगाना पड़ेगा, यानी डीवीडी राइटर हट जाएगा, उसकी जगह आपको कैडी लगाना पड़ेगा। तो ये थोड़ा डिसएडवांटेज है इसके अंदर। तो इसके लिए अब हम क्या करेंगे, अब हम अपने कैडी को देख लेते हैं। ये हमारा कैडी होता है, देखो, इसे केसिंग भी बोल सकते हैं, कैडी भी बोलते हैं। ये ऑनलाइन भी मिल जाएगा आपको या मार्केट से भी मिल सकता है, ठीक है। और ये कैडी आपके बिल्कुल लैपटॉप के अकॉर्डिंग होना चाहिए। ये लिनोवो का लैपटॉप है और आप देख सकते हो, यदि आपके पास लिनोवो का लैपटॉप है, कोई भी मॉडल हो, सबका प्रोसीजर यही रहेगा। और ज़रूरी नहीं है आपका अदर कंपनी का भी होगा तो भी आपकी ये वाली कैडी उसके अंदर लग जाएगी, और जो मैं आज आपको प्रोसीजर करके दिखाऊंगा वो लग जाएगा। पहले हम कैडी को ओपन करके देखते हैं क्या है इसके अंदर। कैडी को ओपन किया आपने, कैडी में आपको एक कैडी मिलता है, एक कैडी मिलता है और साथ में एक छोटा सा स्क्रू ड्राइवर भी दिया गया है इसके साथ। और एसएसडी को टाइट रखने के लिए इसमें कुछ स्क्रू भी दिए गए हैं। तो अब कैडी को कैसे इंस्टॉल करेंगे लैपटॉप के अंदर। कैडी को इंस्टॉल करने से पहले आपको ये पता होना चाहिए कि अब कैडी के अंदर हम हार्ड डिस्क कैसे इंस्टॉल करेंगे, एसएसडी को कैसे इंस्टॉल करेंगे। ये आपकी एसएसडी है, कैपेसिटी आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हो, जितनी भी आपकी कैपेसिटी है, आपको रिक्वायरमेंट है। तो एसएसडी को निकालना है, हमने एसएसडी को निकाल लिया। और अब इस एसएसडी को इसके अंदर ध्यान से देखो, यहाँ पर जो ये स्पेस बना हुआ है ब्लैक कलर का, यहाँ पर आपको इसको इंस्टॉल करना है। यहाँ पर इंस्टॉल करना बिल्कुल आराम से, इसके फेस इंटरफेस देख के, और आपने बिल्कुल आराम से इसके अंदर ऐसे लगाना है इसको, और ये इसके अंदर लग जाएगा और एंड तक आपने इसको लेके जाना है। और ये लग चुकी है, हमारी जो एसएसडी है वो कैडी के अंदर लग चुकी है, बड़ी आराम से लग जाएगी। अब यहाँ पर नीचे देखोगे, यहाँ पर आपको कुछ होल नज़र आएंगे। इन होल में हम ये जो स्क्रू दिए गए हैं हम ये टाइट कर देंगे, ताकि ये जो कैडी है कल को कैडी में से एसएसडी जो है झटके से निकल ना जाए। और ये हमने इसके अंदर स्क्रू लगा दिए। स्क्रू ध्यान से लगाना, आपको टाइट रखने हैं, लूज नहीं रखने हैं।
ये हमारी एसएसडी जो है वो कैडी के अंदर पूरी तरह से इंस्टॉल हो चुकी है। अब जस्ट इसको यहाँ पर लगाना है, लेकिन लगाने से पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूँ, यदि आप इसको ऐसे लगा दोगे ये काम करेगी, काम करने में कोई वो प्रॉब्लम नहीं आएगी, लेकिन जो इसका इंटरफेस है, लुक है, वो थोड़ा अजीब लगेगा। यानी आप ये अजीब सा लगेगा आपका लैपटॉप, जैसे यहाँ से कुछ टूट गया है लगाया हुआ है। तो जो आपका ये डीवीडी राइटर होता है, डीवीडी राइटर के जो यहाँ पर इंटरफेस दिया गया है आपको, यहाँ पर जो ये लेआउट दिया गया है ये वाला, तो इसको आपने उतार के अपने कैडी के अंदर इंस्टॉल करना है। तो इसके लिए आप क्या करोगे, इसके लिए आपने बिल्कुल ध्यान से, इसके लिए आपको पहले ये ओपन करना पड़ेगा। ये आपका जो CD रोम है ये आपको ओपन करना पड़ेगा। ओपन ये ऐसे तो नहीं होगा, इसके लिए आपको ये दोबारा से कंप्यूटर में इंस्टॉल करना पड़ेगा। यदि आपसे भी ये प्रॉब्लम हो जाती है तो आपको पहले ये CD रोम जो है आपके कंप्यूटर में दोबारा से इंस्टॉल करना पड़ेगा। ये हमने इंस्टॉल कर दिया पावर ऑन, और यहाँ से इसको, यहाँ से अब हम बाहर निकालेंगे। ये निकल गई है और अब हम इसको ऐसे बाहर निकाल लेंगे, और अब आप इसको बाहर निकाल लेंगे ऐसे। बाहर निकालने के बाद अब ये वाली जो आगे वाला फेस है ये आपको रिमूव करना है, यानी ये वाला फेस, ठीक है। ये वाला जो पॉइंट है ये कैसे निकालोगे आप, इसके लिए आपको देखो, ध्यान से देखना बिल्कुल, यहाँ पर ये वाला पॉइंट दिया गया है यहाँ पर, ठीक है। ये लॉक है, आप इसको ऐसे नीचे दबाओगे, यहाँ पर देख लो बिल्कुल, यानी जहाँ पर ये वाला पॉइंट होता है आपका, ये बिल्कुल यहाँ पर होता है। ये आप यहाँ पर ऐसे दबाओगे और दबा के रखना स्क्रू ड्राइवर से, और ऐसे इसको बाहर की तरफ खींच लेना आपने, हल्का केयरफुली। ये प्लास्टिक के लॉक होते हैं, कभी टूट ना जाए। देखो यहाँ से निकल भी गया है, अगर आपको अपने आप पता लग जाएगा कि ये निकल गया है, ठीक है। अब ऐसे ही एक लॉक यहाँ पर दिया गया है, पता नहीं आपको कैमरे में दिखाई दे रहा है कि नहीं, यहाँ पर एक लॉक दिया गया है। इस लॉक को भी आप स्क्रू ड्राइवर की हेल्प से निकाल दोगे। ये देखो निकल गया है, यहाँ से लॉक निकल गया है, एक लॉक यहाँ से निकल गया, और कोई लॉक नहीं होता है इसके अंदर। अब हल्के से ऐसे निकाल लेंगे, ये देखो ये निकल गया। तो ये आपने लॉक तोड़ने नहीं है, इसके ध्यान से रखने, कभी टूट ना जाए। तो ये चीज़ आपकी निकल चुकी है, और ये आपका डीवीडी राइटर था। अब इसको आप साइड में रखोगे। अब आप अपने कैडी पे आओ, ये आपका कैडी है, ठीक है। और कैडी के अब फेस में अब हम इसको लगाएंगे। अब तो यहाँ पर जैसे उसमें लगा हुआ था सेम उसी पोजीशन में इसको लगाएंगे। लैपटॉप बंद कर देते हैं। ये लगा आपका, यहाँ पर केयरफुली लगाना, इसमें भी लॉक ये लगाने होते हैं, और ये लग चुका है हमारा कैडी, ये लग चुका है। बिल्कुल सही लगा, आपको लॉक लगने की आवाज़ भी आएगी। तो हमारा फेस लग चुका है इस पे, कैडी पे। अब ये कैडी इसके अंदर हम लगाएंगे अपने लैपटॉप में, लेकिन इससे पहले एक पॉइंट और ध्यान में रखना है आपने। आप अपने डीवीडी राइटर पे आओ वापस। यहाँ पर डीवीडी राइटर के लास्ट में यहाँ पर एक ये जो एंगल दी गई होती है, एक पत्ती दी गई होती है, इसको आप यहाँ से निकालोगे, क्योंकि इसी की वजह से आपका डीवीडी राइटर जो है लैपटॉप के अंदर लगा रहता है। तो यही हेल्प करेगा आपको लगाने में कैडी को भी। तो पहले आप स्क्रू ड्राइवर के हेल्प से इसको आप निकाल लोगे। ये हमने इसके स्क्रू खोल लिया। अब जिस पोजीशन में ये लगी हुई थी आपकी, उसी पोजीशन में आप इसको लगाओगे। तो आप अपने कैडी को लगाओ, कैडी को, ये ऐसे लगी हुई थी, और अब आप इसको एज इट इज़ यहाँ पर ऐसे रखोगे, और स्क्रू से इसको यहाँ पर, यहाँ पर देख लो, ये इस पोजीशन में यहाँ पर लगी हुई थी, तो इस पोजीशन में इसको हम ऐसे लगा देंगे। ये लग यहाँ पर ऐसे, ठीक है। अब इसको हम
जो स्क्रू था वो लगा देंगे। ये हमने इसको स्क्रू से टाइट कर देना है अच्छे से। इसमें स्क्रू लगा दी हमने। अब ये देखो ये ऐसे लग जाएगी, ठीक है, यहाँ पर ये लग जाएगी। अब आपने जस्ट करना क्या है, आपने डीवीडी राइटर की जगह, ठीक है, जहाँ पर ये फेस बना हुआ था लैपटॉप में, आपको दिखा दूँ, यहाँ पर देखो, अब इसकी जगह आपने कैडी को लगाना है, ठीक है, जिसमें आपकी एसएसडी भी इंस्टॉल है। तो ध्यान से देखो, ये आपने अब इसके अंदर इंस्टॉल करनी ऐसे। कैडी को आप इसके अंदर इंस्टॉल करोगे थोड़ा ध्यान से, केयरफुली, और ये आराम से अंदर चली जाएगी, ठीक है। ये आराम से अंदर तक ऐसे आपने कर देना है इसको, ठीक है। जैसे आप अपना डीवीडी राइटर लगाते थे, ठीक ऐसे ही लगाना है इसको, और ये बिल्कुल ऐसे ही लगेगी जैसे डीवीडी राइटर लगा हुआ हो, ठीक है। अब आपने करना क्या, जो ये वाला स्क्रू था, ये वाला स्क्रू अब आप इसमें टाइट कर दोगे, जो आपने निकाला था। टाइट कर देना है। और ये लग गई आपकी एसएसडी आपके लैपटॉप के अंदर। अब आपकी हार्ड डिस्क भी लगी हुई है इसके अंदर, और आपकी एसएसडी भी लगी हुई है। लेकिन अगर आप इसको चाहते हो कि अब ये एसएसडी से बूट हो, उसके लिए आपको एसएसडी के अंदर विंडो इंस्टॉल करनी पड़ेगी, और जो आपकी हार्ड डिस्क के अंदर ऑलरेडी विंडो है उसको आपको रिमूव करना पड़ेगा। और जिसके लिए आपको विंडो इंस्टॉलेशन की, अगर आपने जानना है कि विंडो कैसे इंस्टॉल करते हैं, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और यदि आप चाहते हो कि नहीं मुझे तो एसएसडी इंस्टॉल करनी है, हार्ड डिस्क की जगह मेरा डीवीडी राइटर भी लगे रही, तो इसके लिए भी एक अलग से वीडियो बनी हुई है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और आज की वीडियो में हमने आपको बताया कि एक लैपटॉप के अंदर हम एसएसडी और हार्ड डिस्क दोनों कैसे लगा सकते हैं। आशा करते हैं कि आज के द्वारा जो हमने आपको समझाया है वो समझ में आया होगा। आप खुद ट्राई करें, बिल्कुल आसान है। और मिलते हैं किसी और वीडियो में। थैंक यू, धन्यवाद।